मम्मी कल रात को नानू आए थे क्या? नहीं तो क्यों, क्या हुआ? और रात को आप डैडी डैडी कर रहे थे ना। क्या हुआ पापा? कुछ नहीं बेटा, वो बस गले में खाना अटक गया था। क्या बोल रही है? अरे मुझे क्या पता कि क्या बोल रहा है। और हाँ पापा, मैं आपके खिलाफ ना पुलिस कंप्लेन कर दूंगा। क्या? पुलिस कंप्लेन? लेकिन बेटा क्यों? हाँ मुझे सब पता है, मैं सब समझता हूँ। आप रात को मम्मी को मारते हो ना। नहीं नहीं बेटा, ऐसा कुछ भी नहीं है। और भला मैं क्यों मारूंगा तेरी मम्मी को? रात में ना मुझे मम्मी की चिल्लाने की आवाज आती है। मैं तो बस तेरी मम्मी से प्यार करता हूँ, और मैं क्यों मारूंगा इसको? हाँ हाँ बेटा, पापा बस प्यार करते हैं मुझे, मारेंगे क्यों भला वो मुझे? ऐसा कौन सा प्यार है जो पापा मुझे नहीं करते? वो बेटा बड़े हो गए सब करते हैं, जब तू बड़ा होगा ना तो तू भी करेगा। क्या बोल रही हो, छोटा बच्चा है वो। नहीं नहीं बेटा, मैं मजाक कर रहा था, ऐसा कुछ भी नहीं है। वैसे मम्मी आप रात को कहीं जाते हो क्या? मैं रात को नहीं तो बेटा, मैं रात को कहीं नहीं जाती। और रात को आप बोलते हो ना, यस आई एम कमिंग। बस चुप हो जा, कितने सवाल पूछता तू। हाँ मम्मी रात को जाती भी है और आती भी है, वॉक करने जाती है ना, इसलिए। अच्छा अच्छा। हुआ नहीं तेरा खाना, चल जाके पढ़ाई कर। पापा अभी तो गेम खेलने का टाइम है ना। खिलवाऊं अभी? चल अंदर जा, पढ़ाई कर, चल हट। मम्मी मम्मी एक बात पूछूं? पूछो बेटा। भगवान को याद कब करना चाहिए, सुबह या रात में? बेटा भगवान को याद करने के लिए कोई समय की जरूरत थोड़ी होती है, जब याद आए सुबह या शाम याद कर लो उनको। तो फिर आप रात में क्यों ओ माय गॉड कर रही थी? अच्छा अब मैं भी समझ गया, मैं भी रात में प्रेयर करूंगा। सब कुछ सुन लिया क्या इसने? इतनी तेज चिल्लाती हूँ क्या मैं? इतनी तेज तो चिल्लाते भी नहीं हूँ मैं, तो ये सब कुछ सुन कैसे सकता है? बगल में यस का रूम, और तुम थोड़ा धीरे नहीं चिल्ला सकती क्या? थोड़ा तो ध्यान रखो, बगल में बच्चे का रूम है और तुम चिल्लाने लगती हो। ऐसे थोड़ा ना होता यार। ध्यान दिया करूँ मैं। ठीक है पतिदेव। बेटा मुझे इग्नोर मत करना। आज जो भी वीडियो को एक लाइक करके सब्सक्राइब करेगा उसे 2 घंटे में खुशखबरी में। यकीन ना हो तो करके देख लो, और जाते जाते कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखे। काम करते हैं, रात को ना अब मेरे पास आ मत जाना। तुम और मैं अब दूर दूर रहेंगे, समझे तुम? अब पता चलेगा तुम्हें। अरे नहीं शीतल, शीतल नहीं यार, मैं तो मजाक कर रहा था। शीतल